ਸਿੱਖੀ ਅਧਿਕਾਰਾਂ ਦੀ ਰਾਖੀ ਲਈ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਹੈ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਹੈ, ਇਹ ਬੜੀ ਵਿਲੱਖਣ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸੇ ਦੂਜੀ ਵਿਚਾਰਧਾਰਾ ਦੇ ਲਈ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਾ ਜਾਮ ਪੀਣਾ, ਜਿਹੜੀ ਵਿਚਾਰਧਾਰਾ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਸਹਿਮਤੀ ਵੀ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਸਿਰਫ ਇਹ ਦੱਸਣ ਲਈ ਕਿ ਮਨੁੱਖ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰਾਂ ਪ੍ਰਤੀ ਸੁਤੰਤਰ ਹੈ ਅਤੇ ਮਨੁੱਖ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਕੁਝ ਸਮਝਾਇਆ ਤਾਂ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਨਹੀਂ ਮਨਵਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਕੋਈ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਯਤਨ ਕਰੇ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਕਿ ਮੈਂ ਸ਼ਹਾਦਤ ਪਾਉਣੀ ਹੈ, ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਇਹ ਯਤਨ ਹੋਣੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੋਚਣੀ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੋਊਗੀ, ਪਰ ਸ਼ਹਾਦਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇੱਕ ਐਸੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਗੁਰੂ ਦੀ, ਜਿਹੜਾ ਕਿਸੇ ਨੇ ਸੋਚਿਆ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਾ ਜਾਮ ਪੀ ਜਾਂਦਾ। ਭਾਈ ਬਲਵੰਤ ਸਿੰਘ ਰਾਜੋਆਣੇ ਦੇ ਵੇਲੇ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖੋ, ਸਾਰੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਸੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਇੱਕ ਸ਼ਹਾਦਤ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਹੈ, ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਹੈ, ਪਰ ਭਾਈ ਜਸਪਾਲ ਸਿੰਘ ਚੌੜ ਸੰਧਵਾਂ ਦਾ ਕਿਤੇ ਨਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਸ਼ਹੀਦੀ ਉਹਦੇ ਹਿੱਸੇ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਠੀਕ ਹੈ, ਜਾਇਜ਼ ਨੇ, ਭਾਵਨਾਵਾਂ ਦੀ ਮੈਂ ਕਦਰ ਕਰਦਾ, ਪਰ ਜਿੰਨੇ ਬੰਦੇ ਆਪਾਂ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਨਾ, ਜੇ ਗੁਰੂ 'ਤੇ ਭਰੋਸਾ ਰੱਖ ਕੇ ਆਪਾਂ ਚੱਲ ਜਾਈਏ, ਚੱਲ ਪੀਏ, ਇਹ ਕੰਮ ਚੁਟਕੀ ਦਾ, ਚੁਟਕੀ ਦਾ ਸੱਚ ਜਾਣੇ ਹੋ, ਚੁਟਕੀ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਿਰਾਸ਼ਤਾ ਲੱਗ ਰਹੀ ਹੈ, ਐਂ ਹੋ ਗਿਆ, ਫਨਾਹ ਹੋ ਗਿਆ, ਇਹ ਇੱਕ ਚੁਟਕੀ ਨਾਲ ਹੀ ਠੀਕ ਹੋਣਾ, ਪਰ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਉੱਤੇ 100% ਯਕੀਨ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਸਿੱਖੀ ਸਾਡੇ ਲਈ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੀਮਤੀ ਹੈ, ਸਿੱਖੀ ਸਾਡੀ ਜਿੰਦ ਜਾਨ ਹੈ, ਸਭ ਕੁਝ ਛੱਡਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਆਪਣੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖੋ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਨਾਲ, ਪਰਿਵਾਰ ਛੱਡ ਦਿੱਤੇ, ਘਰ ਬਾਰ ਛੱਡ ਦਿੱਤੇ, ਜੰਗਲਾਂ 'ਚ ਟਿਕਾਣੇ ਨੇ, ਮਖਮਲੀ ਗਦੇਲਿਆਂ ਦੀ ਥਾਂ 'ਤੇ ਘੋੜੇ ਦੀਆਂ ਕਾਠੀਆਂ 'ਤੇ ਰਾਤਾਂ ਗੁਜ਼ਾਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਚੋਲਿਆਂ ਨੂੰ ਬਦਾਮ ਕਹਿ ਕੇ ਛੱਕ ਰਹੇ ਨੇ, ਸਭ ਕੁਝ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਪਰ ਸਿੱਖੀ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਗਈ। ਸਮੁੱਚੀ ਮਾਨਵਤਾ ਦੇ ਸਰਬ ਸਾਂਝੇ ਰਹਿਬਰ ਧੰਨ ਆਦਿ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੀ ਇਲਾਹੀ ਹਜ਼ੂਰੀ 'ਚ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਦੇ ਅਨਮੋਲ ਹੀਰੇ ਸ਼ਹੀਦ ਭਾਈ ਪਿਆਰਾ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਸ਼ਹੀਦ ਭਾਈ ਅਮਰ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਸ਼ਹੀਦ ਬੀਬੀ ਭਰਪੂਰ ਕੌਰ ਅਤੇ ਸਮੂਹ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਹੋ ਰਹੇ ਸ਼ਹੀਦੀ ਸਮਾਗਮ 'ਚ ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ ਭਰ ਰਹੇ ਗੁਰੂ ਸਵਾਰਿਓ ਫਤਿਹ ਪ੍ਰਵਾਨੋ ਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸ਼ਹਾਦਤ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਧਰਮਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਸ਼ਹਾਦਤ ਸੰਬੰਧੀ ਸਮਝਣ ਦਾ ਯਤਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਇਸਲਾਮ ਨੇ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਾ ਸੰਕਲਪ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਉੱਥੇ ਸ਼ਹੀਦ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪਰਿਭਾਸ਼ਾ ਹੈ ਬਹੁਤ ਇੱਕ ਵੱਖਰੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਨੇੜੇ ਰੱਖ ਕੇ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂ, ਸ਼ਹੀਦ ਸ਼ਬਦ ਜੋ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਬਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਹੈ 2 ਵਾਰ, ਇਹ ਵੀ ਇਸਲਾਮੀ ਪਰੰਪਰਾ ਵਾਲੇ ਸ਼ਹੀਦ ਦਾ ਹੀ ਇੱਥੇ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ, ਪੀਰ ਪੈਕਾਮਰ ਸਾਲਕ ਸਾਧਕ ਸੋਹਦੇ ਔਰ ਸ਼ਹੀਦ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਭਗਤ ਰਵਿਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਜਾ ਕੇ ਈਦ ਬਕਰੀਦ ਕੁੱਲ ਗਊਰੇ ਬਦ ਕਰੈਂ ਮਾਨੀਏ ਸੇਖ ਸ਼ਹੀਦ ਪੀਰਾ। ਸਿੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਸ਼ਹਾਦਤਾਂ ਦਾ ਦੌਰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਵਕਤ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਭਾਈ ਤਾਰਾ ਪੋਪਟ ਜੀ ਬਾਬਰ ਵੱਲੋਂ ਲਾਹੌਰ ਵਿੱਚ ਲਾਈ ਹੋਈ ਅੱਗ ਨੂੰ ਬੁਝਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਪੀਰੀਅਡ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਸਰਤਾਜ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਸਾਹਿਬ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਅਤੇ ਮਨੁੱਖੀ ਅਧਿਕਾਰਾਂ ਦੀ ਰਾਖੀ ਲਈ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਹੈ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਹੈ, ਇਹ ਬੜੀ ਵਿਲੱਖਣ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸੇ ਦੂਜੀ ਵਿਚਾਰਧਾਰਾ ਦੇ ਲਈ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਾ ਜਾਮ ਪੀਣਾ, ਜਿਹੜੀ ਵਿਚਾਰਧਾਰਾ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਸਹਿਮਤੀ ਵੀ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਸਿਰਫ ਇਹ ਦੱਸਣ ਲਈ ਕਿ ਮਨੁੱਖ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰਾਂ ਪ੍ਰਤੀ ਸੁਤੰਤਰ ਹੈ ਅਤੇ ਮਨੁੱਖ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਕੁਝ ਸਮਝਾਇਆ ਤਾਂ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਨਹੀਂ ਮਨਵਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀ ਧਰਤੀ ਦੇ ਉੱਪਰ ਬੈਠੇ ਹਾਂ, ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸ਼ਹਾਦਤ ਗੁਰੂ ਸਵਾਰਿਓ, ਇਹ ਗੱਲ ਸਾਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਮਝ ਲੈਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ਹੀਦ ਕੋਈ ਵੀ ਵਿਅਕਤੀ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਕੋਈ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਯਤਨ ਕਰੇ
अपने वालों कि मैं शहादत पाउनी है। वैसे तो यह जतन होने इस तरह सोचनी बड़ी वड्डी गल होगी, पर शहादत जिहड़ी है एक ऐसी बख्शिश है गुरु की कि कई बार तो तुसी वेखोगे नेड़ले इतिहास विचों, मैं उदाहरण दे देना कि सारे लोग सोच रहे होंदे ने कि आ व्यक्ति साडी कौम का हीरो है, शहादत दे बिल्कुल नेड़े है, तीन चार दिन तक यदि शहादत होगी। एन उस वक्त ते जिहड़ा किसी ने सोचा नहीं होंदा वह शहादत का जाम पी जाता है। भाई बलवंत सिंह राजोआणे दे वेले तुसी वेखो सारी कौम नूं लग रहा सी आपां नूं कि एक शहादत होण वाली है होण वाली है, पर भाई जसपाल सिंह चौड़संदवां दा किते नाम ही नहीं सी, शहीदी उहदे हिस्से आउंदी है। सो शहादत जिहड़ी है ये वाहिगुरू जी की बहुत वड्डी बख्शिश है। जदों असीं इहनूं सिक्खी दे संदर्भ विच बख्शिश दे रूप विच समझदे हां, फिर जिहड़ियां गल्लां साडे भैण भरा साडे बजुर्ग कुछ क करदे आ कि नुकसान बहुत हो गया, जिहड़ा पिछला संघर्ष भी चलिया उहदा नुकसान बहुत होया, क्योंकि मेरी जिहड़ी मानसिकता है वह दुनियावी होण करके मैनूं नुकसान लग रहा है, किसी का खून डुलना कि मुंडे साडे मर गए, ये हो गया वो हो गया, वह सानूं एक नुकसान लग रहा है। पर जिहड़े व्यक्ति उस राह दे उत्ते तुरे हुए ने उहनां लई इह सब तो वड्डा मैडल ही यह होंदा कि अच्छा वह तो प्राप्त कर गया, हुण मेरी वारी रहिंदी है, अजे वो मेरे वो एक होर तरह की फीलिंग दे विच ज्यों रहे होंदे ने। तुसी देखो आप अगले दिन भाई साहब का दिलावर सिंह होर का शहीदी दिहाड़ा मनाउणा, मतलब किस किस्म की गल है कि सिखां दा इस गल ते तकरार हो रहा है कि मैं बंब बनना है, मतलब मैं मरना है, मारना तो है ही दुश्मन नूं पर मैं मरना है, वह कहिंदा मैं मरना है, मतलब मरन दे लई सिखां विच जो टॉस होंदा है तो सानूं बिल्कुल हूबहू जो गुरु ग्रंथ साहिब कहिंदे ने कबीर मोहे मरने का चाओ है, जिहड़ी ये मरन दे चाओ दी जिहड़ी स्पिरिट है ये गुरु साहिब सच्चे पातशाह ने साडे ते बख्शी हुई है। और मैनूं लगदा है इसे स्पिरिट ने सिखां नूं हमेशा हमेशा लई जिंदा रखिया, क्योंकि जदों गल्लां ये चल पैण सारे खत्म हो गए, दो बंदे खड़ जांदे आ सोटे लैके बाबा बोता सिंह ते गरजा सिंह, ये जिहड़ी स्पिरिट गुरु साहिब पातशाह ने सानूं बख्शी है, जिहड़े परिवार इत्थे बहुत कुरबानियां वाले आए है जिन्हां अगे सिजदा है, उन्होंने गल की कि परिवारां दी पुछ नहीं हो सकी, ये नहीं हो सकिया, ये गल बिल्कुल ठीक है, साडियां एस जी पी सी जां होर संस्थावां दा फर्ज बनता है कि असीं उन्हां दी उन्हां दे आके पिछे खड़ीए, पर अहसास करियो वी उदां बंदे जिहड़े जिहड़े शहीद होए, भाई अमर सिंह, भाई प्यारा सिंह शहीद हो गए, असीं याद भी कर रहे हां, वह गुरु दीआं बख्शां भी लईआं, वह परिवारां दा इक वड्डा योगदान भी है, पर किन्ने बंदे नशे नाल भी मारी गए है, वह भी इत्थे रहे नहीं धरती ते, किन्ने एक्सीडेंट दे विच भी मारे गए है। सो सानू मैनू लगता है कदे इस तरह की निराशता भी मन दे विच नहीं लियानी चाहिए, यार साडा तां बंदा चला गया सीगा ते सानू किसी ने पुछया नहीं, ये ठीक है आ जाती है गल मनुखी मन है, पर बंदे होरां दे भी चले गए, वह एक्सीडेंट विच चले गए, वह होर कुदरती मौतां मर गए, पर साडा जिहड़ा बंदा गया सानू माण होना चाहिए कि वह कौम लई लड़दा होया जिहड़ा उहने शहीदी पाई है। बाकी जिहड़ी सानू मैनू लगता है कि साडे कोल श्री गुरु ग्रंथ साहिब आ, सानू हमेशा पॉजिटिव रहना चाहिए, कोई मसला नहीं है, सच जाने हो तुसी नशियां की गल कर रहे हो सारा कुछ ठीक है, जायज ने भावनावां की मैं कदर करदा, पर जिन्ने बंदे आपां बैठे हाँ ना जे गुरु ते भरोसा रख के आपां चल जाइए चल पीए, ये काम चुटकी दा सच जाने हो चुटकी का काम है कि जोड़ा तुहानूं निराशता लग रही है ऐ हो गया फना हो गया, ये एक चुटकी नाल ही ठीक होना है, पर सानू अपने गुरु दे उत्ते 100% यकीन होना चाहिए, भरोसा होना चाहिए, सानू इदां लगियां वी सिख तां बस हुण गए, सिख अज भी नहीं गए, तुसीं वेखो सिखां नूं नहीं डलाया जा रहा, जिहड़े सिख ने उह नहीं भुलेखे च पाए जा सकते, सिख की ते निराशता की, मैं तुहानूं पुछणा चाहुंदा सिख की ते रोणा की, सिख ते दुख किते इकट्ठे हो सकदे आ, सिख बंदा कहे मैं सिख हाँ तो उदा ही डावांडोल हाँ, ये नहीं गल है होनी, सिख तो दुख, सिख तो दुख नूं प्यार करता, वह कहिंदा मैनूं होर वड्डा दुख दिता गुरु ने, यह उहदी दात है, तू इदां कर फिर गुट ते क्यों टक मारन लग्गिया, आ पहले टक तो शुरू कर ना पहले निशान तो, सिख तो वह है, असीं गुरु अगे जोदड़ी करनी है, अरदास करनी है सारिया ने कि सच्चे पातशाह असीं सिखां दे घरे जन्म लै लिया, साडे नां पिछे सिंह ते कौर शब्द लग गया बस, पर असी वो सिख बनना जिहड़े सिखां दी गल तूं करदा, नानक भगतां
सदा विकास। जिहड़े सिख मतलब देखो हुण समा नहीं विस्तारदा वी किस किस्म की गल है, भाई सुबेग सिंह नूं इह कहा जा रहा तेरा पुत बचा ला, तैनू गुरु नाल प्यार है तू शहीदी पा जा, तू तो शहीदी पा जा, पर पुत नूं इस्लाम कबूल करन दे नाले तेरी कुल चलदी रहजू। पर सिख दे बोल ने कि हम कारण गुरकुलै गवाई, हम कुल राखें कवन बढ़ाई, कि मैं कुल रखाउण दे चक्कर विच असें सिखी छड्डदे आ, क्योंकि सिखी साडे लई सब तो वध कीमती है, सिखी साडी जिंद जान है, सब कुछ छड्डिया जा सकता है। अपने बजुर्गों नूं वेखो इमानदारी नाल, परिवार छड्ड दिते, घर बार छड्ड दिते, जंगलों च टिकाने ने, मखमली गदैलियां दी थां ते घोड़े दीआं काठियां ते रातां गुजार रहे ने, चोलियां नूं बदाम कह के छक रहे ने, सब कुछ चला गया पर सिखी नहीं उहनां दे अंदरों गई। सिखी सब तो वध कीमती है और सिख की कोई कीमत नहीं पा सकता, सिख नूं कोई खरीद नहीं सकता। बंदे बहुत सारे जदों आपां फील्ड च विचरदे आ उह फिर कंपैरिजन करन लग जाए, यार वह फलाना बंदा गदारी कर गया उस सिरे देखो की ते इन्ना पल्ले की रह गया, मतलब सानू सारा कुछ आर्थिकता लगती है, असी अपनी तरक्की सब कुछ सिर्फ पैसे नाल ही नापदे आ। यार भाई दलजीत सिंह बिट्टू तो इदा ही फिरदा तो वह बंदे गदारियां करके मिनिस्टर बन गए, तो मिनिस्टर बन के भी की हो गया, फिर कुछ नहीं होया। सो इस करके मैं बेनती करांगा कि असी बहुत पॉजिटिव रहना, पहली गल साडा गुरु की एक एक पंक्ति सानू पॉजिटिव करती है, मतलब जदों दसवीं पातशाह ने कहता भी 1.25 लाख से एक लड़ाऊं, इहदा मतलब असी कल्ले कल्ले वो बनना है ना 1.25 लाख वाले, तो साडे बंदे उद्दां ही असी मतलब नैगेटिव हो जाने, सानू बहुत पॉजिटिव रहने की लोड़ है, असी बहुत चढ़दी कला दे विच्चां, जे साडा उहनां दरबार साहब ढाया बहुत कुछ करिया यार, असी कितें घट बंदे उहनां दे सिरे वाले TC वाले वेर लाए है, इंदिरा गांधी चकती, मतलब कोई सोच सकदा मुख्यमंत्री बेअंत सिंह झाड़ के रखता, होर आप की चाहते हैं दुनियावी तौर पर तो मेरे को उदा ना तुसी पैसे च मुकाबला कर सकते हो, ना पावर च, ना प्रशासन तुहाडे कोल, अपने कोल सिर्फ गुरु है, बस इस भरोसे नूं इन्ना पक्का कर लिए ते साडा इह उही गुरु है जिहड़ा गुरु भाई बचित्तर सिंह तों हाथी दे नागणी मरवाउंदा है, गुरु नहीं बदलिया, गुरु उही है। ते अज भी जिहड़े सिक्खी दे विहड़े विच हाथी एजेंसियां ने छड्डे ने ना, इह सारे हाथियां नूं तुसी दबल देणा है, पर भाई बचित्तर सिंह वाला विश्वास गुरु ते लैके आउणे, लड़ दुनी चंद भी सकदा सीगा, सेहत पक्खों बचित्तर सिंह नालों थोड़ा जिहा तकड़ा ही सी, पर गल की सीगी कि गल उहनूं लग रिहा सी उह दुनियावी तौर ते हाथी नाल थोड़ा लड़िया जांदा, बंदे तों बंदा कितें हाथी नाल लड़दा है। ये जिहड़े मेरे वीर एक मिनट मैं जरूर लैणा, जिहड़े लॉजिक की गल करदे सिर्फ, बड़ी ऐन टिकाने बजनी गल, इह कहिंदे सिर्फ लॉजिक, लॉजिक ये कहिंदा है कि बंदा हाथी नाल नहीं लड़दा हुंदा, पर यकीन ये कहिंदा है कि नहीं लड़ना तो गुरु ने है, मैनू तो क्रेडिट मिलना। सिक्खी की चढ़ती कला होनी होनी है, सिक्खी अज भी चढ़ती कला दे विच है, असी गुरु नाल जुड़ के अपनी चढ़ती कला करनी है, तो आए हाथी सारे दबलने हैं बुरी तरह, इन्हां नू भजदियां नू राह नहीं थोने, क्योंकि तुहाडे कोले निरोल सच होना चाहिए, सच वह जिहड़ा साडे जीवन विच होवे, साडे किरदार विच होवे। सो गुरु साहिब बख्शिश करन, जिवें वीर मलकीत सिंह होरां तों इह सेवा लई है, क्योंकि ये सेवा ही है, लिखण की सेवा बड़ी वड्डी, बड़े हाजमे नाल सारी स्टडी करनी, मेहनत करनी, तो इत्थे प्रधान साहब सरदार गुरदित सिंह होर जिन्हें भी जिम्मेवार सरदार दविंदर सिंह नंबरदार साहब सारे बैठे है, सारियां दा बहुत धन्नवाद, गुरु ग्रंथ साहब जी का शुक्र, भुल्लां चुक्कां लई माफ़ी, मैं किसी नूं ठेस लगी होवे माफ़ी भी चाहांगा। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतह।